एग्जॉस्ट का ब्लोअर है जो नीचे से डस्ट को कलेक्ट करके, ये इसमें वाटर स्क्रबर है, ये वाला नेक्स्ट वाला उसके, वो वाटर स्क्रबर के अंदर वाटर स्प्रिंकलर्स है। वाटर स्प्रिंकलर जो है वो डस्ट को पानी के अंदर डिज़ोल्व करके फिर आगे डिलीवरी करते हैं फिल्टर करके। ये एग्जॉस्ट का ब्लोअर है हमारा, ये नीचे से सक्शन करके डस्ट को, बाजू में वाटर स्क्रबर है, वाटर स्क्रबर में फिर वो वहाँ से वाटर के अंदर वो डस्ट डिज़ोल्व होके फिर वहाँ से आउट हो जाती है।